आपको नी जॉइंट या फिर बॉडी के किसी अदर जॉइंट में क्रेपिटेशन की साउंड आती है या फिर कह लो कि कट कट की आवाज़ आती है, इज इट डेंजरस? हर बार नहीं, बिकॉज जॉइंट क्रेपिटेशन often happen due to formation of gas bubbles in our joints and tendon movements. अगर सिर्फ आपको जॉइंट में क्रेपिटेशन साउंड है और वहाँ पे कोई पेन, स्वेलिंग या फिर कोई डिस्कम्फर्ट प्रेजेंट नहीं है तो फिर टेंशन की कोई बात नहीं है। बट अगर आपको क्रैकिंग के साथ पेन, स्वेलिंग या फिर जॉइंट लॉकिंग फील हो रही है तो आप इसको इग्नोर मत करें। तो रिमेंबर कि साउंड मैटर नहीं करता, सिम्टम्स मैटर करते हैं। सेव दिस रील फॉर लेटर।